ഉണ്ട്, ഒരെണ്ണം ഉണ്ട്. ആ ആ इससे पानी गिरेगा अभी इधर से കൈ മാറ്റി ഇത് വാങ്ങിയത് കൊടുക്കാനില്ലേ? रोडलेको ये रबड़ में प्रॉब्लम है बहुत गर्मी पूरा इससे अच्छा होता है ये साफ कर दो। पकड़ो पैसे को। ये वाला नया नहीं है? नहीं, हमारे पास नहीं है। ये गाड़ी में चेक करेगा। ये तो इसका 120 200 कुछ आएगा। ओके, ये काम करेगा? ये कुछ काम नहीं है, ये पानी का है ना। भी देखो, ये पानी में यही है ना, ये पूरा जाएगा तो नया डालने का। अभी थोड़ा है इसमें। इसमें अभी क्या काम है? ये करेगा काम? ये कुछ नए काम नहीं करता है भाई। ये इसका अंदर से पानी का है ना, ये पानी का ये क्लोरीन नहीं पकड़ेगा, इसलिए ये आया पूरा। दूसरा कुछ भी नहीं है। मुश्किल नहीं है इसके अंदर। आपको नया डालने का तो मैं कंपनी में बताएगा अभी। नहीं तो ये नहीं डालो, कल्ली वाली बाद में डालो, मुश्किल नहीं है। आपको क्या चाहिए अभी कंपनी में मैं बताऊंगा। डालो, यही वाला डालो। डालो, अगर काम करता है तो डालो। पानी गर्म चाहिए, फिर ऐसा 5 दिन बाद 6 दिन बाद खराब आएगा। फिर വണ്ടിയിൽ ഉണ്ടെങ്കിൽ ഒന്ന് എടുത്തോണ്ട് വരണടാ. നീ എടുത്തോണ്ട് വന്നപ്പം വണ്ടിയിൽ ഇല്ലെന്ന് തോന്നുന്നു, പൈസ എടുത്ത് വെച്ചെന്ന് തോന്നുന്നു. ഇതിലൊന്നുമില്ല. फिर तुमको नहीं बुलाएगा, फिर मैं खुद लगाएगा। ये आपको ये वाला किधर से मिलेगा? ये हम खुद बनाएगा। नहीं मिलेगा आपको किधर भी। हम बनाएगा। चावल है ये है ना, ये मॉडल आपको बहुत मुश्किल है। दूसरा मॉडल प्रॉब्लम नहीं है, ये मॉडल आपको किधर भी नहीं मिलेगा। ये ग्रीस में आता है ना। ये तो अभी 2018 में लगाया था ना, इसलिए
നിൽക്കുന്നില്ലേ ഇങ്ങോട്ട് വെച്ച് മറ്റേ സാധനം തോന്നിച്ചടാ ഏത് ആ കേക്കിന്റെ മറ്റേ ആ, ആ, ആ. പച്ചക്കറി ആ സാധനം മേടിച്ചു ഡോക്ടറെ വിളിച്ചിട്ട് അവിടെ നീ ഇന്നലെ തുന്നി വെച്ചു